Thomas Hardy is one who establishes the supremacy of blind forces in man's life. He says that in man's life, blind forces play a very powerful role. The forces which we cannot see, but just we can feel. The things which happen in our life every day, every minute and every moment are caused by some internal and invisible forces. And we have to determine what these invisible and blind forces are. So this we have already looked into, that according to him, fate, chance, nature, are the most powerful blind forces which play a very deep role in man's life. But the thing which is very important in this respect is that, according to him, all these forces play very negative and detrimental role in man's life. Detrimental role. What is detrimental role? Detrimental role is fatal role. The role of something or someone that leads man to eventual extinction and destruction. So, let's see how these blind forces spoil all the plans of man. हम प्लान करते हैं जिंदगी में, और ये जो ब्लाइंड फोर्सेस होती हैं, हमारी किस्मत, हमारे साथ जो चांस होते हैं, इत्तेफाकात, हम उर्दू में इन्हें इत्तेफाकात कहते हैं, और नेचर यानी फितरत, और इन ब्लाइंड फोर्सेस को हम उर्दू में मुजर्रदात कहेंगे. मुजर्रद आपने सुना होगा ना, the things which we cannot see, yes, which we cannot touch, but have very powerful role. And just sit a while in a chair, have a cup of tea in your hand, and take your mind to your life, and just contemplate, meditate over the issues. What is happening every day here with you? The things which are happening here in our life, definitely students, I don't see any visible role. देखिए विजिबल रोल क्या है? सफरिंग्स में विजिबल रोल ये है कि हमें किसी ने को मुक्का मार दिया, and we are pained. This is visible role. जो दर्द होता है हमें, उसमें विजिबल रोल, हमारी पेन्स का इजाफा करने में विजिबल रोल क्या होता है? विजिबल रोल यही है ना कि कोई किसी को थप्पड़ मार दे और दर्द हुआ, ये विजिबल रोल है. किसी ने चाकू मार दिया, ये विजिबल रोल है, दर्द हुआ. ये वो दर्द हैं जो भर जाते हैं, ये वो दर्द हैं जो वक्त के साथ खत्म हो जाते हैं, 2 दिन, 3 दिन, 10 दिन बाद. लेकिन ये जो
इनविजिबल फोर्सेस अपना रोल प्ले करके हमें दर्द देते हैं, ये खत्म नहीं होते। इनविजिबल फोर्सेस, इनविजिबल फोर्सेस। किस्मत क्या करती है? किस्मत हमें जुदाई दे देती है अपने प्यारों से। अब तो हाथों की लकीरें भी मिटी जाती हैं, तुझको खोकर तो मेरे पास बचा कुछ भी नहीं। इनविजिबल रोल क्या होता है? चांस। चांस मैंने आपको बताया था, वो वाकया होता है, ऑल द हैपनिंग्स ऑफ आवर लाइफ आर motivated by some cause and every cause is attached to an effect. You got the point? जो भी जिंदगी में वाकया होता है उसका एक कॉज होता है और हर कॉज अपने एक इफेक्ट से जुड़ा हुआ है। आप कॉज को इफेक्ट से जुदा नहीं कर सकते। क्लियर? आपको कॉज चुनने में इख्तियार है। जहर पीना है या नहीं पीना आपका इख्तियार है। दुखों को मिटाने के लिए आपने कॉज क्या चुना कि ये जहर हमारे दुखों को मिटा देगा, हम मर जाएंगे। आपने ये कॉज चुन लिया। जब जहर पी लिया तो जहर का जो इफेक्ट उसके साथ जुड़ा हुआ है, अब आपके पास इख्तियार नहीं कि आप उस इफेक्ट को कॉज से जुदा कर सकें। डू यू हैव? नो, नॉट एट ऑल। यह है इंसान। तो इसको हम चांस कहते हैं कि जिस वाक्य का कॉज मालूम ना हो हमें। हर चीज का एक कॉज होता है, लेकिन जिस चीज का कॉज हमें मालूम ना हो या हिडन हो, दैट इज कॉल्ड चांस। मैंने उसे कल बाई चांस देखा। व्हाट डज इट मीन? आई सॉ हिम, I don't know what was the cause behind. Clear? तो cause क्या होता है जी? Chance क्या होता है? The incident without having a clear cause. एक ये invisible force है जो रोल प्ले करती है, एक नेचर है जो रोल प्ले करती है। अब तीसरी बात अहम ये, अब हम जरा इन विजिबल फोर्सेस को देख लीजिए तो फेट सबसे पहले आती है। सो टू व्हाट एक्सटेंट द फेट प्लेज इट्स रोल इन मैन्स लाइफ? टू व्हाट एक्सटेंट फेट प्लेज इट्स रोल इन मैन्स लाइफ? फेट का क्या रोल होता है इंसान की जिंदगी? कितना रोल होता है? तो क्या हम आर वी जस्ट अ puppet in the hand of our fate? If we are not the puppet in the hand of fate, then to what extent it can play its role? To what extent it can play its role? आपको एक वाक्य बताऊं। एक लड़का, उसने आर्मी के सारे टेस्ट क्लियर कर लिए। मुझे नहीं पता कौन कौन से होते हैं, सारे कर लिए। वो सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पर उसे सिलेक्ट कर लिया गया। अब जब वो पहले दिन अपनी ड्यूटी पे जा रहा था तो उसका एक्सीडेंट हो गया एंड ही हैड अ लेग इंजरी, सीवियर लेग इंजरी, which medically created a digression in his life. It was a medical digression. We call it to be a medical digression, but should we call it to be the digression caused by nature or fate? तो अब ये बताइए कि ये क्या है? क्या ये उसकी किस्मत में लिखा था कि उसने नहीं बनना? उसकी तरफ से तो जो होना था हो गया। अब क्या हम कह सकते हैं कि ये किस्मत का एक पावरफुल रोल है जो जिसका वो शिकार हो गया? कैन वी से इट? अच्छा, इसको हम किस्मत का एक
पावरफुल रोल कह सकते हैं। ओके, तो फिर आपसे पूछा जा सकता है, टू व्हाट एक्सटेंट फेट प्लेज इट्स रोल इन मैन्स लाइफ। हाँ, हजरत अली अलैहिस्सलाम से पूछा गया यही सवाल, आपको मैंने पहले भी ये बताया था। आपने फरमाया पूछने वाले से, उसने कहा कि इंसान की जिंदगी में किस्मत का कितना रोल होता है। आपने फरमाया अपना एक पांव ऊपर उठाओ, उसने उठा लिया। आप फरमाया दूसरा भी उठाओ, उसने कहा ये तो मैं नहीं कर सकता। ठीक है ना। अब मैं आपको थोड़ा सा जरा मेरे साथ चलें तो मैं आपको बताता हूं कि इंसान का इख्तियार क्या है और इंसान पर जबर क्या है। देखिए, हम इख्तियार और जबर में हमेशा रहते हैं ना, कि जबर क्या है, कितने मजबूर हैं, कितने बाइख्तियार हैं। कुछ तो मजबूरियां भी होती हैं, यूं कोई बेवफा नहीं होता, है ना। वो देख फिर से फूल पे आई है तितलियां, एक रोज वो भी आएगा अफसोस मत करो। इंसान अपने आप में मजबूर है बहुत, कोई नहीं है बेवफा अफसोस मत करो। देखिए, आपकी जुबान है ना सर। आई थिंक किसी मजबूर शायद, चलिए आप कह सकते हैं। मोस्टली शोरा कहते हैं कि मजबूरियां जो है वो ओवरकम करके आना ही रियल सक्सेस है। आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं, लेकिन ये उसका ऑप्टिमिज्म है, उसका ऑप्टिमिज्म है। सर वो कहता है लिस्ट नहीं आता, बस इतना समझ लीजिए कि काब का दरिया है, डूब के तो जाना पड़ेगा। तो वो आगे मतलब सर मजबूरियों के होते हुए अगर आपको आग के दरिया पे जाने से पहले कैद कर लिया जाए तो फिर आप दरिया पे कैसे जाएंगे। वो तो अलग बात कि आप दरिया पार कर देंगे आग का। अगर आग के दरिया तक पहुंचने ही ना दिया जाए तो फिर क्या करेंगे आप। कोशिश करूंगा। कोशिश क्या करेंगे, दीवार का को तो तोड़ने से रहे, आप उड़ के जाने से रहे। इसलिए मजबूरियों का आप एलिमेंट डिनाई तो नहीं कर सकते ना। ठीक है ना। अब मैं आपको थोड़ा लेट मी टेल यू कि टू व्हाट एक्सटेंट वी आर, टू व्हाट एक्सटेंट we have a power to exercise our choice, and to what extent we are just a puppet. देखिए, आपकी जुबान है ना, और माशाल्लाह बड़ी दराज लंबी है ना। अब इसका क्या इख्तियार है। अच्छा, इसका क्या इख्तियार है। इस पे अगर आप नमक रख देंगे तो क्या इसके पास इख्तियार है कि उसको मीठा कर दे। नहीं है ना। इस पे आप खट्टा रख देंगे तो क्या इसके पास इख्तियार है कि ये इसको फीका कर दे। बताएं ना, नहीं है ना। ये इख्तियार नहीं है, यहां मजबूर है आपकी जुबान। लेकिन ये इख्तियार जरूर है कि इस जुबान से चाहे तो दूसरों की गीबत करें और चाहे तो आप कोई अच्छे कलमात बोले, है ना। अच्छा, आंख है, क्या आंख के पास ये इख्तियार है कि अगर इसके सामने काला कर देंगे तो उसे सफेद करके दिखाए। नहीं है ना। सफेद इसके सामने रखा जाए तो उसे काला करके दिखाए, है ये इख्तियार। नहीं है। लेकिन ये इख्तियार है कि नापसंदीदा चीजें देखे या पसंदीदा चीजें देखे। ठीक है ना। कुछ इख्तियार है, कुछ नहीं है। ये कान दिए हुए हैं ना अल्लाह पाक ने। ठीक है। क्या इन कानों के पास इख्तियार है कि आपको कोई बुरा भला कहे, आपको कोई डांटे तो आप अपने कानों से कहें कि मुझे इन कलमात को बड़ा मीठा करके सुना।
है इख्तियार बट नहीं। अगर एक सेंस है कि वो पॉजिटिविटी ये हमें हर सेंस में मतलब पॉजिटिव सोचना चाहिए। अगर हम हमारे अंदर ये डेवलपमेंट होगी तो इमेजिन हम कर सकते हैं ये भी कि वो वो तो ढीठ ही इतना था, वो तो ढीठ ही इतना था कि गालियां खाकर भी बेमजा ना हुआ। अच्छा मुझे ये बताएं सबा, अगर वो इख्तियार था तो उसे कैसे पता चला कि ये गालियां थी? हाँ, जिसका एसेंस ही गाली है तो वो कानों को गाली ही लगेगी ना। आप उसे गाली को आप सुकरात के कलमात को नहीं बना सकते ना आपके कान, ठीक है ना। सर कान तो जितना भी कोई बुरा बोले या अच्छा बोले हम उसे परसीव कैसे करते हैं वो बात की बात है, लेकिन कान सुनते हैं तो एग्जैक्टली कान देंगे तो आपको एग्जैक्ट हुआ है ना। आगे तो आपकी परसेप्शन है कि आप जैसे भी लें। देखिए मेरी बात सुने, आपके इस दुनिया में वालदा से ज्यादा तो कोई करीब रिश्ता या प्यारा रिश्ता नहीं होता, ठीक है। जब वालदा से डांट पड़ती है तो वो डांट ही लगती है ना, दूसरे को यही बताते नहीं आके मेरी तो बेइज्जती हुई है ना, ये नहीं कहते कि इज्जत हुई है मेरी। तो वो कान के पास इख्तियार नहीं, जो सुनेगा वही आपके सामने रखेगा, है ना। लेकिन ये इख्तियार है कि आप अपने मोबाइल से या कहीं से भी कुरान पाक की तिलावत सुन लें, अहादीस मुबारका सुन लें, या कोई गाना गीत सुन लें, या कोई संगीत सुन लें, ये इख्तियार है आपके पास, ठीक है। अब हाथ आपका क्या है? हाथ को के ऊपर आप अगर फूल रखेंगे तो वो आपको लकड़ी करके तो नहीं दिखा सकता ना, एक नरम फूल ही करके दिखाएगा ना, जो आपकी कुव्वत लामिसा है, छूने की कुव्वत है, ऐसा ही है। लेकिन अगर आप अपने हाथ के इख्तियार को इस्तेमाल कर सकते हैं किसी को कत्ल करने के लिए भी, खुदा न खास्ता, और किसी मरते हुए को बचाने के लिए भी, ठीक है। ये तो हमारे वजूद पर है चीजें जो अल्लाह पाक ने हमें बता दिया कि ये इख्तियार है आपका और यहां आप मजबूर हैं। लेकिन ये कहना जस्ट लाइक थॉमस हार्डी कि ईच एंड एवरीथिंग, इन ईच एंड एवरीथिंग वी आर जस्ट अ पपेट, ये कह देना मुझे नहीं लगता कि मुनासिब है। अच्छा, अब एक इंपॉर्टेंट बात आप जरा जहन में रखिए। अबाउट थॉमस हार्डी, इट इज जनरली स्टेटेड दैट ही इज अ पेसिमिस्ट, but the modern critics do not agree with this school of thought, with this standpoint. They say that no, he is not pessimist, he is a meliorator. Meliorator लफ्ज याद रखिएगा। मेलोरिज्म भी एक मेल्योरेटर। अकॉर्डिंग टू सम मॉडर्न क्रिटिक्स, थॉमस हार्डी इज मेल्योरेटर। अब मेल्योरेटर कौन होता है? Meliorators are those who show the best in the worst. Those who show that the characters keep struggling even in the worst and adverse circumstances. You just see the characters of Thomas Hardy in The Return of the Native. अब ये आपने गौर से समझनी है बात। मेलोरिज्म पे मैं आपको कुछ लिखने के लिए भी दूंगा। Thomas Hardy, all Thomas Hardy's characters do not stop struggling even in the worst circumstances.
All Thomas Hardy's characters do not stop struggling, even in the worst circumstances. You see, when Mrs. Ubright becomes all alone in the world, she struggles to reconciliate with her son and daughter-in-law. She leaves her house, goes out of her house, and knocks at the door of her son. ये टॉफी हम बाद में खा लीजिएगा, अगर जरूरी खानी तो हमें भी खिलाए. क्लियर? अब रख ली है, अब जान निकल गई साथ ही, है ना? सारी थी करवाना पड़ेगा, बिल्कुल. यू गॉट द पॉइंट. अब थैंक यू. ये आप सबके लिए लम्हा फिक्रिया है. कैरेक्टर इसके कभी भी स्ट्रगल करने से नहीं रुकते. आप देखिए, यूस्टिशिया शौहर ने घर से निकाल दिया, कुछ नहीं बचा इसका, उसके बावजूद इसकी ये कोशिश नहीं रुकी कि ये एग्डन हीथ से जाए और पेरिस जाके सेटल हो जाए. बात हुई ना क्लियर? तो जब बदतरीन हालात में भी स्ट्रगल ना रुके ना, अगर तो कोई कोशिश ही छोड़ दे मायूस होकर, वो तो पेसिमिज्म है. अगर कोई स्ट्रगल नहीं छोड़ता, बेहतरी के लिए कोशिश करता रहता है, तो वो मायूस तो नहीं हुआ ना. ऐसे ही है ना? ऐसे में फिर हम उसको मेलिरेटर कहेंगे. उसको क्या कहेंगे जी?